फ्रेंड्स नमस्कार। आज हम वॉशिंग की सर्विस करने जा रहे हैं। ये गर्म करके हमने नट निकाला, जिस फ्री हो रखा था नट। तो वॉशिंग मशीन को हम पूरी खोल लेते हैं। इसमें रबड़ सील फटी हुई थी, न्यू सील डाल दी हमने। ड्रायर में अच्छे से गिर कर दिया, सेट कर दिया वापस। वाश को खोला तो वाश में भी काफ़ी गंदगी हो रखी थी। अच्छे से साफ किया हमने, वैसे ही सेट कर दिया। सेट करने के बाद चेक किया हमने मशीन को, बिल्कुल अच्छे से